हेलो फ्रेंड्स। तो एक बहुत कॉमन क्वेश्चन है जो लोग मुझसे पूछते हैं, वो ये कि जो उनके जॉइंट्स हैं वो पॉप साउंड प्रोड्यूस करते हैं जब कोई मूवमेंट होता है। इज़ इट नॉर्मल? येस, इट इज़ नॉर्मल। जो हमारे सॉफ्ट टिश्यूज़ होते हैं जॉइंट के अराउंड, उसमें एक एयर प्रेजेंट होती है जो जॉइंट्स के आसपास मूव करती है और साइनोवियल फ्लूइड के साथ मिलके एक बबल फॉर्म करती है। जब आप कोई मूवमेंट करते हो तो वो बबल पॉप करके फट जाता है और वो साउंड प्रोड्यूस करता है। ये आपको डेंजरस लग सकता है बट इट इज़ वेरी नॉर्मल।